अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला आप सब ठीक होंगे जी। आज हमने कोफ्ते बनाए हैं। कोफ्तों के लिए ना ये हमने किलो कीमा लिया है और इसमें ना पेस्ट हम ना इसमें थोम वगैरह और जो हरी मिर्ची है ना उनका पेस्ट बनाकर ना वो इसमें डालते हैं और साथ ना ये धनिया वगैरह और हरी मिर्चें भी जाती हैं और थोम लहसुन प्याज नहीं इसमें डलता, लहसुन डलता और हरी मिर्चें दरा मिर्च ये डालते हैं। आप अपने हिसाब से दरा मिर्च 1 किलो कीमा है जितनी आपने लेनी है। फिर इसके नमक ऐड करें अपनी मर्ज़ी से जितनी आपको ज़रूरत है। मैंने इतने जी इसमें ना 3 चमचे छोटी चमचे हैं जो वो लिए हैं और साथ धनिया वगैरह भी डाला है और गरम मसाला डाला है और धनिया सूखी धनिया भी इसमें ऐड की है। पीसी हुई ज़्यादा नहीं दरदरा जी वो धनिया सूखी वो इसमें मैंने जी ऐड की है और बेकिंग पाउडर और गरम मसाला भी इसमें डाला है। बेकिंग पाउडर की 1 चम्मच आप वो छोटी चम्मच है वो भरकर इसमें डालें। इससे नरम कबाब आते हैं, बहुत ही अच्छे बनते हैं। कोफ्ते भी बनते हैं, कबाब भी अच्छे। और ये सबसे पहले थाई का कीमा है जी, ये ना गोश्त का नहीं है जी, ये थाई का कीमा है। उससे बहुत अच्छे कोफ्ते भी बनते हैं, कबाब भी बनते हैं। और गोश्त के छोटा गोश्त के आप ना बनाए वो भी बहुत अच्छा बनता है कीमे। लेकिन मैं ज़्यादातर ना घर पर थाई का कीमा ना इस्तेमाल करती हूँ। मेरे बच्चे ये थाई का कीमा ना इसके कोफ्ते भी खाते हैं और कबाब भी ज़्यादातर मैं इसी कीमे के बनाती हूँ जी। इसे सारा मिक्स करके अच्छी तरह से कोफ्तों को ना तो फिर आप जी इसको फ्रिज में रख दें थोड़ी देर 15-20 मिनट के लिए। उसके दरमियान फिर आटा वगैरह मैंने गूँधा, घर में रोटियां मैंने पकाती हूँ जी। ये आटा मैंने गूँधा, ये आटे की गूँध कर आटा भी मैंने फ्रिज में रखा। फिर इसके बाद जी इसके बाद फिर ना मैंने पेस्ट बना कर रखा होता है जी टमाटरों का भी और आपको मैंने लहसुन और प्याज का भी बताया हुआ है। मैं फ्रिज में इन्हें 2 हफ्ते के लिए बना कर रख देती हूँ, बहुत ही आराम रहता है और फिर जल्दी ना जी पक जाती है हांडी वगैरह भी। मैंने यहाँ पर ना अपने 1 किलो कीमा था, जितने कोफ्ते बनाने थे मकदार थी उसके हिसाब से मैंने टमाटर भी डाले हैं। इसमें 3 बड़े टमाटर होंगे और फिर मैंने इसमें ना 2 बड़े चमचे ये जो है ना ये मैंने लहसुन और प्याज का पेस्ट बना हुआ है वो इसमें डाले हैं। फिर स्पाइसी अच्छा बनाने 4 चमचे छोटी मैंने सुर्ख मिर्चों के लिए जी। ये बता दूँ ये जो मिर्च है ना इसमें हल्दी मिक्स हुई है क्योंकि इसमें हल्दी इसलिए मैं ऐड नहीं करती। 2 चमचे मैंने जो छोटी चम्मच है हस्बे ज़ायका बाद में भी डाल सकती हूँ नमक, लेकिन मैंने 2 चमचे जी इसमें नमक डाला है। और ये एक 1.5 ना कप मैंने ना 1 कप ही होगा या 1.5 अपने हिसाब से ना मैंने ये जी ऑयल इसमें डाला है। तो इसमें ना अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा सब कुछ। इससे थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देंगे। इन टमाटर और प्याज थोम का वगैरह का पेस्ट का कच्चापन जब चला जाएगा इसमें फिर हम जी कोफ्ते ऐड करेंगे, कोफ्ते बनाएंगे जी। कोफ्ते बनाकर इसमें ऐड अक्सर देखा है कि जी कोफ्ते वो कहते हैं कि फ्राई करके इसमें डालें टूट जाते हैं, लेकिन नहीं, ये थाई का कीमा है। इसे मिक्स करके 15 मिनट के लिए 20 मिनट के लिए छोड़ दे, फ्रिज में रख दे और देखें ये कोई भी टूटेगा नहीं, बहुत अच्छे बनेंगे। इसका जायका भी थाई के कीमे का जायका बहुत ही अच्छा होता है, छोटे गोश्त का कीमे का भी होता है और ये थाई का कीमा है जी। ये इसका टेस्ट बहुत ही पसंद किया जाता है, मेरे बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं। हम अक्सर इसी के कबाब भी ज़्यादातर यही इसी के बनाते हैं और आज ना कोफ्ते भी इसी के बनाए हैं, बड़े अच्छे बने हैं। आप ज़रूर इसे बनाइए, पसंद करेंगे, कोई ये कोफ्ता टूटेगा नहीं। ये देखें
ये कोफ्ते बने हैं, कोई भी ये नहीं टूटा। इसे जिस तरह भी हम चमचा इसमें डाल कर मैं इधर उधर कर रही हूँ, लेकिन कोई भी कोफ्ता नहीं टूटा। इसमें फिर जी एक अदद बड़ा आलू था, मैंने वो ऐड किया। मेरे बच्चे इसमें आलू डाला, आलू खाते हैं। और साथ मैंने अंडे भी उबाले थे, अंडे भी इसमें ऐड करूँगी। और साथ नान हो, मैं घर में चपातियाँ आज बनाई हैं, वो उनके साथ शेयर करें, बहुत ही मज़ा आता है, खाएं। बच्चे भी बहुत खुश होकर ये शौक़ से खाते हैं। और ये अब ना जी अंडे हैं, ये अंडे उबाल रही हूँ मैं। और फिर इसमें हम साथ साथ देखते जाएंगे। ये देखें, मसाला आप थिक रख लें या थोड़ा सारा आपने जिस तरह आप खाते हैं इसमें थोड़ा सारा ज़्यादा रख लें, ग्रेवी बना लें, जिस तरह भी आप पसंद करते हैं। फिर जी इसमें एंड पर ना इसमें जाता है हरा धनिया और हरी मिर्चें, और एंड पर थोड़ा गरम मसाला जाता है। ये अंडे भी हैं और ये रेडी हो गया है, बहुत ही अच्छे बने हैं माशाल्लाह। अब मैं सर्व करूँगी और मेरे बच्चे भी आए हुए हैं, वो बहुत पसंद करके ये कोफ्ते भी खाते हैं जी, अंडे इसमें डाले हों। आपको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़ जी। आप मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा और अल्लाह ताला आपको भी सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, सब अपने घर में खुश रहें, आमीन।